एक सुंदर जंगल में छोटे छोटे पक्षी दोस्त खुशी से रहते थे। वे हर दिन आसमान में उड़ते और खेलते थे। ये देखो कितना सुंदर दिन है। आज साथ में रोटी लगे ही चल रहे हैं। सब साथ मिलकर मजा आएगा। लेकिन एक घमंडी बाज, उनकी सब कितने मूर्ख हैं। एक दिन उसने खुद को आसमान का मालिक बताया। मैं आसमान का मालिक हूँ। देखो मैं ऊंचा उड़ता हूँ। यह सुनकर सभी छोटे पक्षी डर गए। बाज ने सबको अपने लिए काम करने को कहा। Hey everyone, get to work for me now. Sparrow, you collect twigs. Parrot, gather leaves. Yes. Owl, build its nest. Pigeon, find food. चिड़िया को दाने इकट्ठा करने पड़े। तोता खबरें लाने लगा। उल्लू को रात भर जागना पड़ा। कबूतर संदेश पहुंचाने लगा। उन्होंने मिलकर एक योजना बनाई। मेरे पास एक विचार है। हम मिलकर इसे करेंगे। ठीक है। सबने एकजुट होकर साथ देने का फैसला किया। एक सुंदर जंगल में छोटे छोटे पक्षी दोस्त खुशी से रहते थे। हर दिन आसमान में उड़ते और खेलते थे। ये देखो कितना सुंदर दिन है। आज साथ में रोटी लगे ही चल रहे हैं। सब साथ मिलकर मजा आएगा। लेकिन एक घमंडी बाज, उनकी सब कितने मूर्ख हैं। एक दिन उसने खुद को आसमान का मालिक बताया। मैं आसमान का मालिक हूँ। देखो मैं ऊंचा उड़ता हूँ। यह सुनकर सभी छोटे पक्षी डर गए। अगले दिन उन्होंने काम करने से मना कर दिया। हाँ, हम कल काम नहीं करेंगे। बिल्कुल, हम आजाद हैं। लेकिन माँ क्या कहेगी? परवाह नहीं, हम मना करते हैं। हाँ, कोई काम नहीं। बाज गुस्से से भर गया। छोटी चिड़िया ने हिम्मत दिखाई। तोते ने भी उसका साथ दिया। उल्लू ने भी डर छोड़ दिया। कबूतर ने भी हिम्मत दिखाई। बाज डर गया। मुझे माफ कर दो दोस्तों। उसने माफी मांगी। कोई बात नहीं ईगल। हाँ, हम सब ठीक है। हम साथ हैं। दोस्तों ने सोचा, उन्होंने उसे माफ कर दिया। बाज ने अच्छा बनने का वादा किया। फिर से खुशियां लौट आईं। अब बाज भी अच्छा बन गया। चलो हम सब साथ चलते हैं। हाँ, साथ में मजा आएगा। एक साथ हम मजबूत हैं। मुझे भी चलना अच्छा लगता है। ठीक है, देखते चलो। एकता में ही असली ताकत होती है। जंगल में चार दोस्त खुशी खुशी साथ रहते थे। वाह, ये झील कितनी सुंदर है। हाँ, और हम सब यहाँ हैं। तैरने चले? हाँ, लुका छिपी। मैं हर दिन तैयार। मिलकर खेलते और मस्ती करते थे। पानी में खेलते हैं। हाँ, मैं ऊपर से देखूंगा। मैं रास्ता समय। देखो मेरा तैरना।
एक घमंडी शेर उनकी खुशी से जलता था। एक दिन शेर ने खुद को जंगल का राजा घोषित कर दिया। हाँ, मैं राजा हूँ, देखो मेरी ताकत। वाह राजा महाराज, लेकिन तुमने कब से राजा बने? हाँ, ये तो बहुत सुनकर सभी दोस्त डर गए। शेर ने सबको अपने लिए काम करने का आदेश दिया। सब मेरे लिए काम करो अब। हाँ महाराज, हम तैयार हैं। शुरू करो। आज्ञा पालन करेंगे। हाँ, बहुत हाथी अच्छा। को भारी लकड़ी उठानी पड़ी। तोता संदेश पहुंचाने लगा। महाराज, संदेश आ गया है। शीघ्र बताओ तोता, तैयारी का अदा करो। दुश्मन सीमा पर है। जी महाराज। गिलहरी खाना इकट्ठा कर रही थी। मेंढक तालाब साफ कर रहा था। पानी साफ करना अच्छा लगता है। देखो कितना साफ हो गया। चारों दोस्त बहुत थक गए और दुखी हो गए। उन्होंने मिलकर एक योजना बनाई। सबने एकजुट होकर साथ देने का फैसला किया। अगले दिन उन्होंने काम करने से मना कर दिया। शेर गुस्से से दहाड़ने लगा। हाथी ने हिम्मत दिखाते हुए आगे कदम बढ़ाया। मैं बिना डरे साथ दूंगा। तोते ने भी बिना डरे साथ दिया। बहुत अच्छा तोते। गिलहरी ने भी हिम्मत दिखाई। चलो दोस्तों, हम मिलकर इस झील तक पहुंचेंगे। हाँ गिलहरी, तुम सबसे साहसी हो। मैं भी तुम्हारे साथ हूँ। मैं कूद कूद कर रास्ता बनाऊंगा। बहादुरी से चलो। मेंढक ने भी उनका साथ दिया। शेर डर गया। उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। मुझे माफ कर दो मेरे दोस्तों। उसने माफी मांगी। हाँ, हम तुम्हें माफ करते हैं। दोस्तों ने सोच विचार किया। उन्होंने उसे माफ कर दिया। शेर ने अच्छा बनने का वादा किया। फिर से जंगल में खुशियां लौट आईं। अब शेर भी सबके साथ रहने लगा। सबने एकता की ताकत को समझा। एकता में ही असली ताकत। हरे भरे खेत में 4 प्यारे दोस्त रहते थे जो हमेशा साथ खेलते और खुश रहते थे। हाँ दोस्तों, यह दिन कितना अच्छा है। बिल्कुल, हाँ, हम सबसे अच्छे दोस्त हैं। वे चारों मिलकर हर दिन मस्ती करते, हंसते खेलते और अपनी दोस्ती का आनंद लेते थे। लेकिन उसी खेत में एक घमंडी मूली रहती थी जिसे उनकी खुशी बिल्कुल पसंद नहीं थी। एक दिन मूली ने घमंड में आकर सबके सामने ऐलान कर दिया कि अब पूरा खेत उसी का है। यह सुनकर सभी दोस्त डर गए और हैरान रह गए। मूली ने उन्हें अपना गुलाम बना लिया और हर किसी को अलग अलग काम सौंप दिया।
सुनो, अब तुम सब मेरे गुलाम हो। तुम आलू खेत जोतो, भिंडी पानी दो, प्याज बीज बो, गोभी। बेचारा आलू दिन भर खेत खोदता रहा और बहुत थक गया। भिंडी को सफाई का काम दिया गया, जिससे वह भी बहुत परेशान हो गई। प्याज पानी भरते भरते रोने लगा, क्योंकि उससे यह सब नहीं हो पा रहा था। गोभी को भारी सामान उठाना पड़ा, जिससे वह भी दुखी हो गई। चारों दोस्त बहुत दुखी थे और उन्हें अपनी हालत समझ नहीं आ रही थी। फिर उन्होंने मिलकर एक योजना बनाने का फैसला किया। चलो हाथ मिलाते हैं। हाँ, हम सब साथ हैं। एकजुट होकर हम मजबूत हैं। सबने एकजुट होकर साथ देने का वादा किया। अगले दिन उन्होंने काम करने से इनकार कर दिया। यह देखकर मूली गुस्से से भर गई। अरे यह क्या बदतमीजी है? रुको, मैं तुम्हें सबक सिखाऊंगा। हद हो गई, अब और नहीं सहा जाएगा। आलू ने हिम्मत दिखाते हुए आगे कदम बढ़ाया। भिंडी ने भी बिना डरे उसका साथ दिया। प्याज ने भी अपने डर पर काबू पा लिया। गोभी ने अपनी ताकत से सबको हिम्मत दी। चारों दोस्तों ने मिलकर मूली का सामना किया। मूली डर गई और पीछे हटने लगी। अरे नहीं, मुझे डर लग रहा है। मूली, क्या हुआ? डरो मत, हम हैं। उसे अपनी गलती का एहसास हुआ और वह शर्मिंदा हो गई। मुझे माफ कर दो। ठीक है, हम तुम्हें माफ करते हैं। उसने सभी से माफी मांगी। दोस्तों ने थोड़ा सोचा और फैसला किया। उन्होंने उसे एक मौका देने का फैसला किया। हाँ, चलो मिलकर नई शुरुआत करें। बिल्कुल, हम सब साथ हैं। मुझे भी यही लगता है। मूली ने भी वादा किया कि वह अब अच्छी बनेगी। फिर से खेत में खुशियां लौट आईं। मूली भी अब सबके साथ मिलकर रहने लगी। हाँ मूली, तुम बहुत अच्छी हो। धन्यवाद दोस्तों, अब मैं बहुत खुश हूँ। सबने मिलकर दोस्ती और एकता की ताकत को समझा। देखो दोस्तों, हम सब मिलकर कितने मजबूत हैं। हाँ, एक साथ हमारी कुछ भी कर सकते हैं। बिल्कुल सही। इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि एकता